बंगोपसागर सृष्टि है आउ एक लघुचाप यार प्रभाव में आज राज्य आरंभ हो पुणी वर्षा 10 जिला को रही सतर्क सूचना आसतु जाना कौन रही आंचलिक पाणीपाग विभाग रिपोर्ट ता पूर्व चैनल को सब्सक्राइब करके पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टी को बजाई दिंतु आउ आपणक अंचल वर्तमान वर्षा हेउछि कि नाही हमकु कमेंट सेक्शन रे निश्चय जणांतु। बंगोपसागर में सृष्ट घूर्णिबल प्रभाव में राज्य में आज वर्षा संभावना देखा देछि। वज्रपात सह वर्षा नहीं आज राज्यर 10 जिला को सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग। एही 10 जिला हेउछि गंजाम, गजपति, कंधमाल, नयागढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, बौद्ध, केन्दुझर, मयूरभंज और देवगढ़। एही जिलागुड़िकर प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना थिबा पूर्वानुमान करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। अपरपक्षरे अद्यावधि 6टी जिले में 20% रु अधिक वर्षा रेकर्ड करा जायछि। सही जिलागुड़िक हेला देवगढ़, ढेंकानाल, अनुगुल, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ और मालकानगिरी। तेबे सूचना योग्य हीराकुद डैम रे जलस्तर क्रमशः कमिबारे लागिछि। एबे डैम रे 24टी गेट दे जल निष्कासित हेउछि किंतु पूर्णिमा जोगु जलस्तर कमु नथिबारु बन्या दुर्गतक समस्या बढ़ुछि। एबे पुणी आउ एक वर्षा संभावना देखा देथिबा बेले बन्या घेरे थिबा लोके मुंडरे हाथ देइछंती। तेबे वर्तमान समय सबुठारु बड़ खबर राज्य रे बन्या परिस्थिति क्रमशः कमिबार लागिछि। जो अंचलवासी पानी घेरे थिले तेबे पानी धीरे धीरे कमुछि किंतु वर्तमान पुणी वर्षा राज्य रे प्रबल वर्षार संभावना देखि समस्ते चिंतार पड़ गले। कारण पुणी थरे जदि वर्षा हुए एवं उपर मुंडे अधिक वर्षा हुए तेबे पुणी थरे हीराकुद जलभंडार जलस्तर वृद्धि पाइब एवं बन्या समस्या विपद संकेत छुईब। तेबे यह थिला वर्तमान पाणीपाग रिपोर्ट। आपणक अंचल स्थिति कौन रही वर्षा केते मात्रा रे हेउछि हमकु कमेंट सेक्शन में निश्चिंत जणांतु। आगु को एमती पाणीपाग टिकिनिकी रिपोर्ट जानिबा पई हेले पाणीपाग टिकिनिकी अपडेट जानिबा पई हेले चैनल को सब्सक्राइब करके पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टी को बजाई दियंतु। वीडियो टी को लाइक कमेंट से निश्चित करंतु। से पर्यंत मु रहिली नमस्कार।